बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम फैसल नदीम है और मैं अटक फ़तेह जंग से बिलोंग करता हूँ। और मुझे बैक पेन का और घुटनों का और पाँव में एड़ी का दर्द था। तकरीबन ये 6 महीने से मुझे प्रॉब्लम थी। मुख्तलिफ़ एक्सरसाइज करने के बाद कुछ थोड़ा सा मुझे रिलीफ़ हो जाता था, या पेन किलर से आर्जी तौर पर वो पेन दब जाता था। तो यानी प्रॉपर मुझे उसका आराम नहीं था। जो वहीं पेन किलर का असर ख़त्म होता था तो फिर वो मुझे दर्द शुरू हो जाता था। फिर देखते देखते नेट पे सर्च करते और फेसबुक पे सर्च करते करते मुझे सीपीटी के पेज पे आया। तो मैंने देखा इनकी कुछ एक्सरसाइज वगैरह, इनकी फुल बॉडी एडजस्टमेंट वगैरह देखी, तो मैं उससे बड़ा इंस्पायर हुआ। तो मैं फिर इधर आया। इधर आके डॉक्टर साहब से पहले मशवरा किया, आके इनको दिखाया। इन्होंने कहा जी आपके 6 सेशन होंगे मुख्तलिफ़ टाइम में, 2 दिन में, 3 दिन में। तो वो मैं आया तो इन्होंने माशाल्लाह मेरा ट्रीटमेंट किया है। अब मैं पहले से बहुत बेहतर फ़ील कर रहा हूँ। और दवाइयों वगैरह से मैंने कोशिश की लेकिन वो मेरा मसला हल नहीं हुआ। तो इलाज कराना बेसिक एक सुन्नत है, तो मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है। इंशाअल्लाह अल्लाह मुझे शिफ़ा देगा। और दूसरी बात यह है कि इनका तरीका इलाज बहुत बेहतर है और मुझे बहुत कंफर्टेबल मैं महसूस कर रहा हूँ। अल्लाह मुझे और इन्हें सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक दे।